छोड़े छोड़े छोड़े। Hello guys, welcome to our channel Chirocracks. Hope you like the video. For more videos, don't forget to like the video and subscribe the channel. Now, in today's video, I'm going to be posting a wide variety of chiropractic adjustments from some of your favorite chiropractors with some new additions. Also, all of their links will be in the description. That's where you can check them out directly. Now, let's get into it and I'll see you on the next one. Up next, we have Dr. Harish Grover. Loosen up your body. ये साइड थोड़ी हायर है, साइड से देखेंगे तो पता लगेगा। ये स्पाइन ना यहाँ से, तो यहाँ दर्द होता है क्या? इस लाइन में है ना, इसी वजह से हो रहा है पूरा। दैट इज़ डिफरेंट। ये अलग पेन है, ये अलग पेन है बेसिकली। नीला छोड़ेंगे, नीचे जाइए, नीचे जाइए, जाइए जाइए जाइए, और जाइए, जाएँ प्लीज़, और जाएंगे प्लीज़। सांस लें, छोड़ें, ढीला छोड़, नीचे नीचे नीचे, और नीचे और नीचे और नीचे जाइए। अब मिडिल थोरेसिक करेंगे, जहाँ से वो नर्वोस्कोप डिफ्लेक्ट करके बता रहा था ना कंप्रेशन। यहाँ से एक कड़क आएगी साउंड, ठीक है। सांस लेंगी, छोड़े, लूजन अप, लूजन अप, लूजन अप। सांस लेंगी आप, छोड़े, परफेक्ट। लूजन अप, एक और रह गया, परफेक्ट। ढीला छोड़े, छोड़े, फिर से लेंगी, छोड़ें। That's all right. Breathe in, breathe out. Easy, easy, easy. Breathe in, breathe out. लेफ्ट वाला पाँव छोटा है थोड़ा सा ना। हाँ, लेफ्ट वाला पाँव छोटा है आपका। ये ऊपर सर गया है इसलिए छोटा हो गया। ये फिजियोलॉजिकल शॉर्टनिंग है, परमानेंट शॉर्टनिंग नहीं है। ये आप खड़ी रहती ना इस पर ज़्यादा प्रेशर डाल डाल के, तो ये आगे आ गया है, ये पीछे आ गया है। I'll do this, ठीक है। तो हमने इसको आगे की तरफ पुश करना है और इसको पीछे की तरफ, ठीक है। सांस लें, छोड़ेंगी, ढीला छोड़ दें, ढीला छोड़ दें, आप ढीला छोड़ दें। सांस लेंगी, छोड़ें छोड़ें छोड़ें, लूजन अप कर दें। सांस लें, छोड़ें, दोबारा मिला के देखते हैं। परफेक्ट। अब तो क्लोज योर आइज, लूज कर दो। अब लेग सीधे कर दो, सांस लें, छोड़ें। इसको यहाँ पे कर दो, हाथ यहाँ कर दो, इसको ऐसे करो। वेरी गुड। इधर छोड़ दो। बैठने की कोशिश करेंगे आप, बैठने की कोशिश करें। सांस लेंगी, छोड़ेंगी, इसको यहाँ कर दीजिए, कान के पास करें, सीधा कर दें। इसको लूज़ कर दें, ज़रा लूज़ कर दें। यस, इसको यहाँ कर दीजिए। इजी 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 इजी, लूज़। इसको भी सांस लो, छोड़ो। मेरी तरफ कर्व ले लो आप, गर्दन इस तरह घुमा लेनी है अब।
सांस लें, छोड़ें, इसको सीधा करें, इस तरीके से पकड़िए। जो लेफ़्ट वाला पल्विस था ऐसे हो रहे, ऐसे होते हैं हमारे पल्विस। लेफ़्ट वाला जो था ना ऊपर और रोटेटेड था, इसलिए इसका नी अंदर जाता था हमेशा, इसलिए ज़ोर बढ़ रहा था। हम क्या करने वाले हैं, आगे से सुपीरियर और लिटिल पुश करने वाले हैं इसको ऐसे, ताकि ये दोनों बराबर हो जाए। बढ़िया रखो गर्दन वहाँ पे, सांस लो, छोड़ो, एक नीचे से आएगी, लूज़ करो, सीधा करें डेक दोनों, लूज़ करो, बैठो ज़रा, हैंग यू लेग डाउन नाउ, उस तरफ क्या करेंगे, लूज़ करो, दोनों हाथ यहाँ पे वेस्ट के ऊपर, लुक स्ट्राइट, इसको सीधा कर दें, एल्बो को धक्का पीछे, एल्बो को मारो धक्का, मारो धक्का ज़ोर से, मारो धक्का ज़ोर से, एक और ज़ोर लगाओ, परफेक्ट। हैं इजी इजी इजी, परफेक्ट। लेफ़्ट राइट में दोनों तरफ कौन सी तरफ टाइट लगता है तो बताएं, दोनों तरफ बराबर है, इस तरफ टाइट लग रहा है ज़्यादा, ठीक है, उस कुर्सी पे बैठिए, थोड़ा सा आगे खिसक जाइए हल्का सा, बस अब टेक लगा के बैठ जाइए, एक और, बस अब घुमा के देखो, फ्री है इजी, इसको भी नीचे सर जाए, नीचे सर जाए, बस दैट्स राइट। अगर आप देखें ना डिवेटेड सिम्पटम ना इसकी तरफ ऐसे, सांस लें, छोड़ें, दैट्स राइट। और खुलता है आपका जॉब का भी बताना कुछ इशू था। मैंने गन्ना खाया था और इस साइड मेरा ऐसा हो गया था, मैं कुछ खा भी नहीं पा रही थी, लेफ्ट साइड पे खटखट आवाज़ आ रही थी इधर पे ना। एक्चुअली जो ना ऐसे नहीं जा रहा है, वो ऐसे खुल रहा है, खोलना ज़रा धीरे धीरे, ये ना यहाँ से कड़क, फिर से खोलना धीरे मैंने भी धीरे, नोटिस किया। धीरे से, ये निकल रहा है ना, ये डिस्क प्रोट्रूजन हो गया इसके अंदर, जॉ के अंदर, इसलिए वो अब ठीक हो हार्ड चीज़ खाया ना तब हो गया। लूज़ कर दो, सांस लो, छोड़ो, ओपन करो माउथ, लूज़ कर दो बस, बस। इसका नीचे वाला पार्ट टाइट है, यहाँ से इसको ऐसे पकड़ लीजिए, अपनी तरफ खींचे, बस सांस लें, छोड़ें, ये आपकी हड्डियाँ ही बज रही हैं मेरी नहीं बज रही। Easy. One more. That's okay. अब छोड़ दें, अब छोड़ दें, बस सांस अंदर बाहर, यहाँ भी पेन रहता है, यहाँ पे मिडल में, यहाँ पोस्चर की वजह से ना ऐसे घूम गए आगे की तरफ, शोल्डर, इनको ऐसे रखना चाहिए, स्कैपुला गिरा देता है इनको। ये हैवी पोस्चर से भी है क्या नीचे? सांस अंदर लें, छोड़ें प्लीज़, परफेक्ट, फिर से लें, छोड़ें, आउट, परफेक्ट, ब्रीदिंग आउट, वन मोर, आउट,
ये कप बहुत ज़्यादा है, गड्ढा बहुत ज़्यादा है अंदर आपका। ये क्यों है? इसको हाइपर लोडोसिस बोलते हैं एक्चुअली। जब एपीटी होता है, पल्विस जो होता है, तो कप बन जाता है, गड्ढा चला जाता है। अब उस गड्ढे की वजह से यहाँ पे ना स्टिफनेस और सोरनेस रहने लगती है इस लाइन पे। सो इसको फिक्स करने से इसमें बहुत हेल्प मिलेगी आपको। ब्रीथ इन, आउट, वन मोर, आउट, breathe in again, breathe out, breathe in again, out, perfect. This way, relax, easy. मेरे ना फुट में बहुत पेन रहता है, नीचे भी पैरों में, यहाँ पे? यहाँ भी और तलवों में भी, पैर तलवों में यहाँ पे, हाँ जी। इसको भी हम कर लेंगे। तो इसलिए ना मैं गार्डन में बहुत नंगे पैर घूमती हूँ। Easy. ये क्या था? ये स्पाइन अलाइनमेंट है सारा जो जो हम कर रहे हैं। ब्रीथ इन करें, आउट, यस, उस तरफ, हाँ। इस तरफ टाइट है या उस तरफ टाइट? ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, Stay there. Right here. पुश कर दीजिए एल्बो को पीछे की तरफ, पीछे की तरफ। अच्छा इधर? हाँ, जोर से। परफेक्ट। लाई डाउन प्लीज, बेंड इट राइट देयर। Hold this way. Keep on coming, ma'am. Keep on coming. Breathe in. Breathe out. This way. Bend it right there. Yes. गिराऊंगा नहीं आपको. Just keep on coming. Breathe out. Perfect. Straight lie down. ये वाला easy. Perfect. काफ़ी बैलेंस्ड हो गए, थोड़ा सा फ़र्क रह गया है की वजह से शायद वो थोड़ा सा इस तरफ आएंगे। बस लूज कर दें, शोल्डर पे रखना, नेक्स्ट बस चेक कर लेते हैं, थोड़ा सीधा लेते हैं प्लीज। यस, इट्स परफेक्टली फाइन, दोनों बराबर हैं। लुक एट दिस, रेडी? पहले क्या आगे था? यस, छोटा बड़ा का फर्क होगा। लास्ट, थैंक यू। लेग सेट डाउन प्लीज। थोरेसिक स्पाइन का रह गया है बस। ऊपर देखें, सामने की तरफ, पीछे आएँ, सांस लें, छोड़ें। परफेक्ट, बस यहाँ रख दीजिएगा। इसको भी दीजिए।
जैसे मैंने वीडियोस में देखा था बहुत आवाज़ें आ रही थी so it's a good thing or it's a okay thing? सुनाई नहीं दे रही हैं आपको एक्चुअली, क्योंकि जो पास के जॉइंट हैं उनकी आवाज़ें कानों तक आपके पहुंचेंगी। जैसे नी कर रहा हूँ, हिप कर रहा हूँ, एंकल कर रहा हूँ, कानों तक आने में 5 फुट का जो डिफरेंस है वहाँ तक आते थे साउंड कम हो जाती है। But it's इट्स देयर ओनली। किसी की कम आती है, किसी की ज़्यादा आती है। ये रेंज ऑफ मोशन के लिए हमने किया है। गेट मी योर ईयर। इसलिए सुनाई दे रहा है क्योंकि कान बिल्कुल नहीं आ रहा। दैट्स बिकॉज ऑफ दिस ओनली। अब चेक करके देखें कि खड़ा होके चल के देखें कैसा फील करती हैं। शोल्डर आपको काफ़ी लाइट लगेंगे अभी। Yes, it is. हाँ, yes. ब्रॉड लग रहा है काफ़ी। और हाइट बढ़ गई मेरी। हाँ, आई थिंक इससे आई एम फीलिंग, हाँ वेट भी कम हो गया क्या? वेट तो कम नहीं होगा। But I'm feeling light also. I was flexible, but नहीं, but it's totally मतलब दिख रहा है मुझे. I can feel it, I can sense it कि this side वैसे भी मेरा बहुत रहता है with lots of stress, लेकिन अभी it's very light. ऐसे था वो अभी काफ़ी। अब ऐसा हो गया? काफ़ी ब्रॉड Okay. हाँ, मैंने मिरर में नहीं देखा, but I can feel it. I'm feeling it कि it's मतलब हाँ. If you made it to the end of the video, guys and girls, thanks for watching and don't forget to subscribe for more.